अस्सलाम वालेकुम ऑल फ्रेंड, कैसे उम्मीद करता हूं मेरे सारे भाई ठीक ठाक होंगे। वेलकम बैक जनाब कैरम की वीडियो पर। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने ऑटो पर जो विन की हैं उसकी आपको पहले वीडियो दिखा रहा हूँ। ठीक है, जो जो मैंने विन की। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये ऑटो प्ले भी अभी मैंने ऑन नहीं किया। जैसे ही ऑन करता हूँ कैरम पे, जो भाई कैरम का प्लेयर हैं, कैरम खेलना चाहते हैं, वो स्नेक हैक लेना चाहते हैं वो ले सकते हैं। इसमें ऑटो भी चलेगा, हर रिटर्न आपको मिल जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं तो लाइन शो हर चीज़ यहाँ पर देख सकते हैं। अभी मेरी ब्रेक आ चुकी है तो मैंने ऑटो पर कर दिया। जैसे ही ऑटो पर ऑन किया है तो बखुद बखुद खेल रहा है। तो आज मैं आपको सारी स्नेक हैक के बारे में बताऊंगा, स्नेक इंजन। ठीक है, तो उसमें की कौन कौन सी सब्सक्रिप्शन होती हैं। उसकी दो सब्सक्रिप्शन है, एक 8 बॉल पूल में चलेगी, दूसरी कैरम पर चलेगी। ठीक है, जो भाई 8 बॉल पूल वाले हैं वो ये सोच रहे हैं कि मैंने एक सब्सक्रिप्शन ले ली तो मैं 8 बॉल पूल में भी चलाऊंगा और कैरम में। ये हरगिज़ नहीं होगा, आपको इसकी दो सब्सक्रिप्शन होंगी, अलहदा अलहदा चलेंगी। ठीक है, इसकी आपको अलहदा अलहदा ही चलानी पड़ेगी। 8 बॉल पूल के लिए आपने लेनी हो तो आपने व्हाट्सएप पर रब्ता कर लेना है। स्क्रीन पर आपको व्हाट्सएप का नंबर शो हो रहा है, वहाँ पर आप रब्ता कर सकते हैं और डिस्क्रिप्शन में भी होगा। ठीक है, तो क्योंकि 8 बॉल पूल की सब्सक्रिप्शन अलहदा है और कैरम की अलहदा है, ये मैं आपको साफ ही इसी वीडियो में बता रहा हूँ। तो यहाँ पर आप अपडेट भी देख सकते हैं, आपको ऑटो हर चीज़ इसकी मिल जाएगी। ठीक है, तो सब्सक्रिप्शन की इसकी अलहदा होती है। यहाँ पर आपको ऊपर जो नहीं है नुक्कर पर शो हो रहा होगा 30 553, ये आपने कॉपी करके हमें भेजना है। इस पर आपको सब्सक्रिप्शन मिलेगी। ठीक है, स्नेक हैक का भी यही है, आप 8 बॉल पूल में जाएंगे वहाँ पर भी यही होगा। ठीक है, इसकी दो सब्सक्रिप्शन होती हैं। तो किसी भाई को 8 बॉल पूल में क्वीन, कैश पूल पर, लेजेंडरी क्यू जो भी चाहिए वो हर डील अवेलेबल है, आप व्हाट्सएप पर रब्ता कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं स्नेक हैक का मैं ऊपर नीचे कर रहा हूँ। तो यहाँ पर आप आईडी भी देख सकते हैं स्नेक इंजन हैक। इसको आप डाउनलोड करना चाहते हैं तो आपको डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक मिल जाएगा, तो वहाँ पर आप इसको आप बाय कर सकते हैं मुझसे। तो पहले आप इसको डाउनलोड कर लें, उसके बाद आप सब्सक्रिप्शन बाय कर सकते हैं मुझसे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बेसिक सेटिंग, शो लाइंस, कीप लाइंस आफ्टर शॉट्स। ठीक है, ऑटो किक ऑप्शंस इसमें है। ठीक है, अदर सेटिंग, ये तमाम चीज़ आगे शो पॉकेट्स, हर चीज़ इसमें आपको मैं बआसानी के साथ समझा सकता हूँ। ठीक है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अनेबल ऑटो प्ले, यहाँ पर आप ऑटो प्ले भी ऑन कर सकते हैं। ऑटो प्ले मोड भी आप नॉर्मल और इसके बाद फास्ट मोड, ये दोनों तीनों चीज़ें आप कर सकते हैं। ठीक है, तो हर चीज़ आपको ऊपर आपको शो हो रहा होगा टाइम, तो आपने किस टाइम मतलब आपका ऑटो हैक ख़त्म होगा और किसके बाद नहीं ख़त्म होगा, सारी आपको डिटेल ऊपर शो हो रही होगी, कितने दिन के लिए लिया और टाइम, हर चीज़ आपको शो करवाएगा। ठीक है, तो उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी है। तो वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक शेयर आपने लाजमी करना है, कमेंट भी आपने लाजमी करना है। ठीक है, अभी मैं आपको नॉर्मल गेम प्ले पहले एक दो शॉट दिखाई, उसके बाद मैंने फिर ऑटो प्ले ऑन कर लिया। ऑटो प्ले ऑन करने के बाद आप देख सकते हैं इजीली वो विन कर जाएगा। ठीक है, मुझे इतनी इसमें करने की ज़रूरत ही नहीं है। तो इंशाल्लाह मैं यार जल्दी से जल्दी 100 सब्सक्राइबर कंप्लीट करो ना तो मज़ा आ जाएगा। ठीक है, तो ये बैग गया था, बैग जाने के बाद फिर मैंने सब्सक्रिप्शन ऑन किया। इसके बाद ये मैंने पहले भी आपको कोड का बताया है, वो अपने लाजमी हमें सेंड करना है, उसके बाद ही आपको सब्सक्रिप्शन की मिल जाएगी। तो इंशाल्लाह उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो को लाइक लाजमी करें, लाइक से ये होगा कि हमें ज़्यादा से ज़्यादा आपका वीडियो पहुँचाने इंशाल्लाह पहुँचाएंगे। ठीक है, ये डिवाइस आईडी है। ठीक है, ये हमसे अपने कॉपी कर लेनी है। तो इंशाल्लाह उम्मीद करना कि ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। तो अभी इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो भी इसी ही टॉपिक पर होगी। तो इंशाल्लाह फ्री हैक भी मैं लाऊंगा। अभी इजाज़त दे अपने भाई को, अल्लाह हाफिज़।